बार की बात है, एक बंदर बड़े मजे से फुल्की खा रहा था। उसकी माँ आई और बोली, बेटा, हमें जंगल से एक भैंस लानी है। बंदर ने कहा, ठीक है माँ, और वो जल्दी से जंगल की ओर रवाना हो गया। रास्ते में उसकी मुलाकात एक हाथी से हुई और दोनों में लड़ाई हो गई। बंदर ने बहादुरी से हाथी को हराया और फिर भैंस तक पहुंचकर उसे लेकर अपनी माँ के पास आ गया। इस तरह माँ बंदर दोनों बहुत खुश हुए।